ये कहानी है काली हवेली की, जो गांव के बाहर सुनसान जंगल में थी। कहते हैं वहां कोई जाता नहीं, जो गया लौटकर कभी नहीं आया। रात के अंधेरे में हवेली से डरावनी चीखें, बच्चों के रोने की आवाजें और खून की सोंधी सी महक आती थी। गांव के लोग कहते थे वहां चुड़ैल रूह रहती है, जिसकी मौत 7 साल की उम्र में बड़ी बेरहमी से हुई थी। उसकी आत्मा आज भी वहां भटक रही है, बदला लेने के लिए। एक रात गांव के 3 दोस्त राहुल, मोहित और दीपक हिम्मत दिखाने हवेली में घुस गए। जैसे ही दरवाजा खोला, तेज हवा का झोंका आया और दरवाजा अपने आप बंद हो गया। कमरे की दीवारों पर खून से मर जाओगे लिखा था। अचानक एक लड़की की हौंसी गूंज उठी और उनकी आंखों के सामने खून से सनी सफेद साड़ी में वो भूत प्रकट हुई। उसकी लाल जलती आंखें, उलझे बाल और कटी जीभ देखकर तीनों की सांसें थम गईं। कहते हैं उस रात के बाद तीनों में से कोई कभी वापस नहीं आया और अब हवेली से 4 चीखें आती हैं, 3 उनकी और एक उस चुड़ैल की।